ब्यूरो चीफ निसार बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर कोयटा और असिस्टेंट कमिश्नर सरेआब हाफिज मोहम्मद तारिक के जेर निगरानी पोल्ट्री फार्म बॉयलर्स, जिंदा मुर्गी और गोश्त की कीमत जो सरकार की तरफ से मुकर्रर हुई और इनको हदायत दी गई कि सरकारी रेट या नरखनामा दुकान पर अवेजा न होने की सूरत में दुकान सील की जाएगी। इसके अलावा मिनी पेट्रोल पंप्स भी सील कर दिए गए। डिप्टी कमिश्नर कोयटा और असिस्टेंट कमिश्नर सरेआब हाफिज मोहम्मद तारिक की जेर निगरानी पोल्ट्री फार्म्स, बॉयलर, जिंदा मुर्गी और गोश्त की कीमत जो सरकार की तरफ से मुकर्रर हुई है, इसकी अमल दरामद के लिए इनको चेक किया गया और इनको हदायत जारी कर दी गई कि सरकारी रेट या नरखनामे अवेजा किए जाए।